Subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never. हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका प्लम्बर स्पेशलिस्ट चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। आप देख सकते हो दोस्तों, ये जो सोलर पैनल सब है, ये सब में धूल जम गया है ऊपर से। दोस्तों इसको जो धोने का सिस्टम कैसे प्लम्बिंग करना है, इसके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों। क्योंकि ये सोलर पैनल जो है धूप की रोशनी से एनर्जी खींचता है और उसमें धूल जम जाता है दोस्तों, तो उसमें से क्या है, उसका एनर्जी लेवल कम हो जाता है दोस्तों। उसे वॉश आउट करने के लिए जो प्लम्बिंग करना पड़ता है, उसके बारे में इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, आप देख सकते हो। सबसे पहले आपको दोस्तों पाइप आधे इंच का पाइप में मार्क कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, मैं 6 इंच गैप में पूरा जो है यूपीवीसी पाइप में आधे इंच का पाइप में मार्क कर रहा हूँ दोस्तों। उसके बाद में मैं इसे जितना मेरे दोस्तों 10 फीट का पाइप में मार्क किया हूँ, उसमें ड्रिलिंग कर रहा हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों। अब तो फिटिंग हो गया। अब मैं आपको पानी चालू करके बता दूँ दोस्तों, बहुत ही ज़ोरदार नज़र आ रहेगा पानी का। आप देख सकते हो, अभी मैं एक एक बॉल वाल्व चालू करूँगा, आपको दिखाऊंगा। देख सकते हो, एक बॉल वाल्व चालू किया तो ऊपर का जो सब पानी चालू हुआ है, ऊपर वाला पैनल का, आप देख सकते हो दोस्तों। पहले बार बॉल वाल्व 1-2 बार आपको चालू बंद करना पड़ेगा, क्योंकि पाइप में कचरा होता है तो वो निकल जाएगा। देख सकते हो दोस्तों, कितना मतलब धूल जो है, खाली 1 मिनट आपको बॉल वाल्व चालू रखना पड़ेगा, सब धूल जो है पानी के साथ में धोकर चला जाएगा। आप देख रहे हो। इसके बाद भी दूसरा आप देख सकते हो, दूसरा बॉल वाल्व चालू कर रहा हूँ तो ये दूसरा पैनल से पानी जा रहा है। उससे धूल जो है, धूल का नामो निशान नहीं रहेगा दूर दूर तक। आप देख सकते हो, पानी के साथ में प्रेशर अगर रहेगा तो आपका पानी का प्रेशर थोड़ा ज़्यादा रहेगा तो धूल ऑटोमेटिक निकल जाएगा। तो धूल अगर ज़्यादा होता है तो पहले बार आपको थोड़ा हाथ फिरा लेना पड़ेगा, कि नहीं तो वहाँ से पानी नहीं जाने वाला है। तो पहले बार अगर आप हाथ फिरा देंगे थोड़ा सा, तो पानी बिल्कुल चारों तरफ सब जगह से पानी जाने लगेगा। आप देख रहे हो, मतलब एक एक करके दोस्तों चालू बंद करना है। एक बार का समझ लीजिए पैनल हो गया तो वो बल्ब आपको बंद कर देना है, फिर दूसरा वाला बल्ब आपको चालू कर देना है। इसके हिसाब से मैं लाइन किया हूँ। आप देख सकते हो, सब में एक साथ में पानी दोस्तों बिल्कुल नहीं जाएगा, तो आपको अलग अलग ही करना है। इसमें प्रेशर पंप है, फिर भी पानी सब में एक साथ में नहीं जाएगा। आप देख सकते हो कितना क्लीन हो गया है दोस्तों, और पानी कितना ज़बरदस्त तरीके से जा रहा है। आप देख सकते हो, ढलान होकर नीचे धोकर धूल धोकर जा रहा है। देख रहे हो दोस्तों, इसमें जो है आपको फ्लेक्सिबल पाइप से मारने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऐसा कर लेते हो तो खाली आपको बॉल वाल्व चालू करना है 1-1 मिनट करके, 1-2 मिनट करके, तो पानी बिल्कुल धूल चला जाएगा दोस्तों। इस सोलर पैनल में अगर आप साफ़ नहीं करते तो इस सोलर कोई काम का नहीं है। धूल को आपको हफ्ता 15 दिन में एक बार साफ़ करना पड़ता है, नहीं तो इसका एनर्जी बिल्कुल आपको नहीं मिलेगा, बिल्कुल वेस्टेज हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नए वीडियो पाने के लिए।